बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होम्योपैथी फॉर होम में आज हम यूरिन का मसला डिस्कस कर रहे हैं जो अनकंट्रोल होता है। बग़ैर इरादे और अख्तियार के यूरिन के ड्रॉप्स निकलने की एक कैफियत कुछ पेशेंट्स में पाई जाती है। बिलमुम खांसते हुए होती है या बहुत ज़्यादा कह कहा लगाते हुए। किसी भी ऐसे मामले में जब प्रेशर यूरिनरी ट्रैक पे ब्लैडर पे ज़्यादा पड़ता है तो वो मसल्स का कंट्रोल उस तरह बरकरार नहीं रह पाता। इससे ना सिर्फ ये एक हेल्थ इशू है बल्कि बहुत सारे लोगों के लिए ये मामला इमोशनल मसला भी इसलिए बन जाता है क्योंकि बहरहाल पाकी नापाकी का मसला है। हर वक्त ये फिक्र लगी रहती है कहीं कपड़े नापाक ना हो गए। ख़वातीन में ये ज़्यादा है, मर्दों में भी इसी तरह पाया जाता है। अगर मसला बहुत पुराना नहीं है, अभी नया स्टार्ट हुआ है और कोई और पीछे ज़्यादा इश्यूज़ हेल्थ के नहीं हैं, तो बिलहमूम 2 दवाइयाँ इसके लिए कामयाब साबित हुई हैं। ख़वातीन में बिलहमूम पल्सटेला और ओवरऑल ख़वातीन में भी मर्दों में भी कॉस्टिकम का भी बहुत अहम दर्जा है। इसको डिफरेंशिएट कर लेते हैं कि कौन सी दवा बिलअमूम किस पेशेंट के लिए ज़्यादा मुफीद साबित हो सकती है। कॉस्टिकम के पेशेंट को उतनी गर्मी नहीं लगती, उसको कपड़ों से, सख्त कपड़ों से, भारी कपड़ों से कोई ज़्यादा उलझन नहीं होती और उसको आम तौर पर कॉस्टिकम के पेशेंट को मीठा पसंद नहीं होता, वो मीठी चीज़ें नहीं खाता, नहीं खाती और वो इनजस्टिस के बहुत खिलाफ होता है या होती है, रूडनेस उससे बर्दाश्त ही नहीं होती। कास्टिकम का पेशेंट अगर जिसके यूरिन का ये मसला है उसका पीछे समझना पड़ेगा कि माइंड का मसला क्या है ताकि आपको डिफरेंशिएट करने में आसानी हो, आप या कोई आपके फैमिली मेम्बर में ये इशू हो। जिस पेशेंट को इस मसले के लिए इनवॉलेंटरली यूरिन ड्रॉप्स जो गिरते हैं उसके लिए कॉस्टिकम अगर ज़रूरत होगी तो क्या कैफियत होगी? ये कैफियत होगी कि इस पेशेंट को आम तौर पर इनजस्टिस से बहुत ज़्यादा, इंसाफ के बहुत हक में होता है, नाइंसाफ़ी किसी के साथ भी हो तो इसको बहुत तकलीफ़ देती है और ये इंसान बंदा बंदी बिलअमूम गर्मी इसको उतनी तंग नहीं करती। तीसरा, मीठा इसको ज़्यादा पसंद नहीं होता, आमतौर पर थोड़ा ही खाता है या खाता ही नहीं है या खाती नहीं है। इसके मसाइल ड्राई कोल्ड वेदर में हर मसला इसका बढ़ता है और अगर वेट कोल्ड वेदर हो तो मज़ा आ जाता है, खिल उठता है। बारिश हो रही हो, सर्दियाँ हों तो इसकी तबीयत में हशाश बशाश हर हवाले से हर मामला इसका बेहतर हो जाता है, सेहत का भी, मिजाज का भी, पर्सनैलिटी का भी। जानवरों पे भी नाइंसाफ़ी या जुल्म, ज़्यादा बोझ या कोई चीज़ हो रही है तब भी इसको बहुत सख्त कोफ्त होती है। ऐसे पेशेंट की जिनकी मैंने तफसील बताई उनके यूरिन का कंट्रोल ना होने की दवा होगी कॉस्टिकम। कॉस्टिकम 200 10 कतरे सुबह 10 कतरे रात 15-20 दिन देने से बिलअमूम ये कैफियत सेटल हो जाती है बशर्ते कि कोई और ज़्यादा हेल्थ के इश्यूज ना हो, दवाइयाँ ज़्यादा और ना चल रही हों। लेकिन जो और दूसरी मेडिसिन है पल्सटिला, वो पेशेंट वो होते हैं जिनको मैदे के अक्सर मसाइल रहते हैं, उनको ऑयली आइटम से बहुत दिक्कत होती है खाने पीने में, गर्मी शिद्दत से उनको तंग करती है, गर्मी, गर्म माहौल, गर्मी वाला एटमॉस्फेयर, भीड़ वाला, रश वाला इनको बहुत तंग करता है। ऐसे कपड़े ये पहन नहीं सकते जो हैवी हों, बोझ वाले हों, जैसे शादियों वाले, फंक्शन वाले, पार्टी वाले। ये आके फ़ौरन उतारना इनके लिए मजबूरी होता है, खिड़कियाँ दरवाज़े ये खोलते रहते हैं। अगरचे इनको ऑयली चीज़ें, फैट चीज़ें मैदे को डिस्टर्ब करती हैं, फिर भी ये ऑयली और फैट चीज़ें खाना पसंद करते हैं और फाइनली आम तौर पर इनको हद दर्जा इनसिक्योरिटी होती है, ये किसी भी चीज़ से मुतमैन, हैप्पी, इजी नहीं रह सकते। हर चीज़ इनको थोड़ी लगती है, चाहे वो प्यार मोहब्बत हो, चाहे रिलेशनशिप हो, चाहे जज्बा कोई भी हो। यानी इनको मुस्तकिल कंसंट्रेशन की ज़रूरत होती है, बच्चे हों, बड़े हों, मर्द हों, ख़वातीन हों, कोई भी हो। और इनको मुंह इनका खुश्क होता है, पानी इनसे नहीं पिया जाता। ये ओवरऑल शक्ल बनाई है, थीम बनाया है। अगर ऐसी तबीयत और मिजाज है और यूरिन का ये इशू है कि वो कंट्रोल नहीं रहता तो पल्सटेला बिलमुम खवातीन में ये कैफियत होती है। 200 10 कतरे सुबह 10 कतरे रात 10-12 दिन लेने से बिलअमूम ये कैफियत सेटल होना शुरू हो जाती है। ज़ाहिर है ये हर एक का इलाज नहीं है। अगर फिज़िकल लेवल पे कोई इश्यूज़ हो चुके हैं
اسٹرکچرل پرابلم آ چکے ہیں باڈی کے، تو پھر یہ میڈیسن اکیلی کافی نہیں ہے، پھر پراپر ٹریٹمنٹ جو بھی مناسب ہو اس کی طرف جانا چاہیے۔ پروردگار ہم سب کو اپنی امان میں رکھے۔ شکریہ۔